हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मम्मास किचन में। तो आपको लग रहा होगा आज किचन छोड़ के मैं यहाँ गार्डन में क्या कर रही हूँ। तो ये है तुलसी, ये सांवली वाली तुलसी है, थोड़ी ब्लैक कलर में आती है। आज इससे हम बनाएंगे एक ऐसा काढ़ा जो सर्दियाँ शुरू होने से पहले ही अगर आप पीना शुरू कर देंगे तो इस सर्दी में आपको सर्दी खांसी से बहुत ही ज़्यादा राहत मिलने वाली है। कितनी भी पुराने से पुरानी खांसी हो, सर्दी हो, उसे आप दूर कर सकते हैं। शुगर पेशेंट हो तो उनके शुगर को भी आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो नेचर ने हमें बहुत सारी औषधि दी है, जिसमें एक खास औषधि होती है तुलसी। तो चलिए शुरू करते हैं इससे काढ़ा बनाना। इसके संग संग हमें और भी चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए देख लेते हैं हमें और किन चीज़ों की ज़रूरत है और इस काढ़े को कैसे बनाते हैं और कितने दिनों तक स्टोर कर सकते हैं, और इसे पीने का तरीका भी मैं बताऊंगी इस वीडियो में। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा ताकि हर किसी तक ये रेसिपी पहुंच सके। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। तो काढ़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पे गरम पानी करेंगे। तो पानी मैंने साफ़ ले लिया है, बर्तन को भी अच्छे से साफ़ करके लिया है। कोई भी इसमें गंदगी नहीं होनी चाहिए। बस पानी को रख दिया है खौलने के लिए। उसके बाद बाकी सारी चीज़ें ले सकते हैं। यहाँ 1 से 2 इंच लंबा जितना टुकड़ा लेंगे अदरक का। ये परिजात का पत्ता है, ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें चाहे तो न डालें, बट ये शुगर को कंट्रोल करता है इसलिए मैं डाल रही हूँ। तुलसी का ढेर सारा पत्ता लिया है मैंने और ये आसानी से कहीं भी किचन गार्डन में मिल जाता है। यहाँ अजवाइन लिया है मैंने 1 बड़े चम्मच, और 1 छोटे चम्मच से मैंने काली मिर्च का कुछ गोला ले लिया है। और यहाँ गुड़ लिया है। जितना मीठा आपको चाहिए उतना गुड़ आप डाल सकते हैं। गुड़ बिल्कुल भी नुकसान नहीं करता है, चाहे शुगर के पेशेंट हो चाहे बीपी के, और सर्दी खांसी में तो बहुत ही औषधिकारी होता है ये गुड़। तो दोनों चीज़ों को हम कूट लेंगे, अदरक और काली मिर्च को। कूटने के बाद हम जब पानी हल्का गर्म हो जाएगा तो उसमें तुलसी डालेंगे, परिजात के पत्ते डालेंगे, बाकी जितनी भी चीज़ें हैं वो सब एक एक करके डाल देंगे। तो यहाँ मैंने अजवाइन डाल दिया है, ये काली मिर्च और अदरक जो मैंने कूटा था उसे डाल दिया है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ डाल के हम इसे कम से कम तब तक खौलाएंगे जब तक कि ये आधा ना हो जाए। और ये है गिलोय, इसकी डंडियाँ हैं मेरे पास पड़ी हुई, ये मेरे किचन गार्डन में है। तो मैं उसे भी कूट के डाल दे रही हूँ, 4 से 5 उसके टुकड़े 1-1 इंच के। आपके पास है तो डालिए, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। ये मैं बस इसलिए डाल रही हूँ कि शुगर में कंट्रोल करता है, ये शुगर को मेंटेन करके रखता है। बस जब पानी आधा हो जाए खौल के तो इसे छान लेंगे। तो देखिए एक शीशे का मैंने ग्लास लिया, छोटा लिया है। जैसे आप दवा पीते हैं ना खांसी की सिरप, वैसे ही इसे आप सुबह शाम इतना, बस ये छोटे गिलास जितना लेके आपको सुबह शाम पीना है। और जब भी पीना हो इसे आप गर्म कर लीजिए फ्रिज में से निकाल के और पीजिए, और आपका कितना भी पुराना खांसी क्यों ना हो वो ज़रूर से ज़रूर ख़त्म हो जाएगा। एक बार ज़रूर आजमाइएगा इसे। और वीडियो पसंद आया तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। छोटे बच्चों को उसे 1 से 2 चम्मच